वो मंकी रोज सड़क के किनारे बैठता है, लोग गुजारते रहते हैं पर कोई उसकी तरफ नहीं देखता। फटे कपड़ों में भी उसका हौसला जिंदा रहता है। उसके पास न घर है न पैसा, सिर्फ कुछ टूटे हुए सपने हैं। फिर भी वो हर सुबह नई उम्मीद के साथ उठता है। बच्चे हंसकर चले जाते हैं, बड़े लोग मुंह मोड़ लेते हैं, लेकिन वो मंकी फिर भी इंसानियत पर भरोसा रखता है। उसकी कहानी कोई नहीं सुनता पर उसकी आंखें हर बात कह देती हैं। गरीबी सिर्फ पैसों की नहीं होती, प्यार की भी होती है। एक दिन वही मंकी जो आज फटे कपड़ों में है, अपनी मेहनत से सबको दिखा देता है कि हौसला कभी गरीब नहीं होता। फिर भी उसको किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।